तो हम कहाँ पे जाने वाले हैं? चलो आज आज मैं वॉइस चैट ऑन कर रहा हूँ। तो वॉइस चैट में नॉइस मत मचाना, जो भी आएगा वॉइस मत सॉरी नॉइस मत मचाना। कैसे हो गाइस हेलो टीममेट्स? भाई भाई भाई, कैसे आई हो? एम योर बिग फैन अरे भाई। थैंक यू, ऐसे मत बोलो। हम रॉन फ्रेंड्स। सर, हाँ सर। अरे सर मत बोलो यार, ऐसे मत बोलो। अरे आपके साथ खेलने का बहुत कम मौका मिलता है। हाँ थैंक यू। चलो तो फिर हम फ्रेंड्स बन चुके हैं। तो आप हमारी स्क्वाड में हमें जीतना है, चिकन डिनर करना है, ठीक है? रेडी हो जाओ सब लोग मारने के लिए। हाँ भाई, मैं अपनी हाँ। पूरी जान लगा दूंगा चिकन डिनर जान की जिताने बाजी में। लगा दो। ओए मर मत जाना, सच में बोल रहा हूँ। नहीं भाई, बढ़िया खेलूंगा आज तो भाई। हाँ मेरा सपना पूरा हो गया। मैं बहुत दिनों से सोच रहा था आपके साथ खेलने के लिए। नाइस। चलो अभी गेम में आ चुके हो। यहाँ पे बंदे उतरे कि नहीं वो देखना भूल गया मैं। अरे चलो कोई नहीं, उतरे ही होंगे, मारेंगे। कोचिंग की है। पहुंचेंगे की अरे अभी तो सब फट्टू बन गए यार, ज्यादा नहीं आते पहुंचेंगे वो लोग। आप आने लगे इसके लिए कोई नहीं आता। हाँ सबको पता है मार पड़ेगी, रोना आ गया तो। हाँ। नहीं, एक ओ बंदा आया। बंदा मेरे इधर ये, मेरे इधर यार ये, मेरे एक को इधर नॉक ये। कर दिया मैंने। अभी अभी उतरा, वो आसमान से टपका, खजूर पे लटका। ये ले, अरे संभल के सामने। ओ अरे बोट फाइट करे आपस में, बोट फाइट करे आपस में। ओए रुको, बोट एक दूसरे को मत बॉट। मारो। नहीं गलत बात है ये, गलत बात है, रुको। बोट्स एक दूसरे को नहीं मारना चाहिए। ये ले बोट। हाँ मेरे हाथ से मरना चाहिए, एक दूसरे को नहीं मारना चाहिए आप लोगों को। हाँ। देखो हम अच्छे बंदे हैं। फाइट रुकवा दी मैंने, देखो दो लोगों के बीच में, मतलब दो बोट्स के बीच हाँ। में। रॉन भाई 3x चाहिए क्या? हाँ रखो अभी के लिए साथ में। अरे उसने उसने किल चुरा लिया। बोट ने बोट का किल चुराया। अरे नहीं मैं चुराऊंगा। यस मैंने बोट का किल चुरा लिया या। अरे बहुत सही। छे बोट का किल चुराया मैंने। सुनो उस तरफ बंदे हैं, ठीक है? वो रियल बंदे हैं, संभल के। हाँ। केएम की बुलेट्स। वो रहा मुझे दिख रहा है, उस तरफ है वो। वो भी बोट लग रहा है मुझे। नहीं वो बोट नहीं है, बोट जंप नहीं करता, बोट जंप नहीं करता। संभल के। शायद बोट है या सामने नहीं। बंदे हैं अरुण भाई। अरे घर में घुस गया वो, संभल के। अरे नंबर 1 को मार दिया। हाँ रुको, वो नॉक है, मैं इसको बचाता हूँ। मुझे हेल्प चाहिए आवे। ओके एक और नॉक हो गया। अच्छा नाइस। मैं बोला था यहाँ पे बंदे हैं, रियल प्लेयर। ओ यहाँ पे बंदा। ओके इसको रिवाइव करो, मैं प्रोटेक्ट करता हूँ। नंबर 3 रिवाइव करो। पहुंच गया। I need medicine. इसको रिवाइव हाँ, करो, भाई, नंबर मैं 1 में प्रोटेक्ट देता करता हूँ, हूँ, मेरे आसपास पास देख रहा हूँ। ओके अच्छा। जल्दी भागो वहाँ हाँ से। ये ले। ओपन में मत रुको। हाँ एक सेकंड भाई, नंबर 1 ये ले। अरे नहीं अबे नहीं संभल के I need medicine. मेडिसिन। अरे मैं दे रहा हूँ ना, आना भाई। वो दे रहा है, उसके पास से ले लो। अरे आओ इधर, ये लो। अरे एक सेकंड, सॉरी मैं ड्रॉप। ओ अरे फिर से नॉक कर दिया। कहाँ से? अरे कहाँ से मार रहा है वो? अरे पता नहीं। ओ दूर से मार रहा है, देखो। अरे हमारे बंदे को खत्म कर देगा ये। जाओ अंदर चले जाओ। हाँ भाई, जल्दी अंदर जल्दी अंदर जाओ। हेल्थ बहुत कम है, रिवाइव करो उसको। हेल्थ बहुत कम है, टच करो। जल्दी आओ। अरे उसको छोड़ो, इसको रिवाइव रॉन, करो। मैं आपके लिए एक सरप्राइज है। आ रहा हूँ। जल्दी आओ मेरे घर में आओ। बहुत बड़ा सरप्राइज है। वहाँ पे बंदा है। M4 है क्या वहाँ पे? हाँ M24। अरे नाइस, बहुत बढ़िया। ये लो 3x ले लो। हाँ एक मिनट अभी के लिए। कहाँ पे? I need medicine. नाइस। अच्छा मेडिसिन मेरे पास आ जाओ, मैं देता हूँ तुम्हें मेडिसिन। बाहर मत निकलो, वहाँ पे पीछे बंदा आ रहा है तुम्हारे। अरे बाप रे। देखो मुझे इसकी आवाज आ गई, आप लोगों को नहीं आई क्या?
अंदर आ जाओ घर में। ये भी नॉक होता है। हटो नंबर 1, हटो उसको, आने दो अंदर और उसको रिवाइव करो नंबर 1। मैं आप दोनों के लिए ये एक एक फर्स्ट एड यहाँ पे एक ड्रॉप की और यहाँ पे एक और कर रहा हूँ ड्रॉप। दोनों एक एक ले लेना है और हील कर लेना अपने आप को। तो ये भी नॉक हुआ था, ठीक है, तो संभल के रहना। I need medicine. अबे वहाँ पे ड्रॉप की मैंने। अरे नीचे ड्रॉप किया ना। कोई आ रहा है, कोई आ रहा है, कोई आ रहा है। ये तो बोट था। नहीं, पास वाले घर में कहीं पे गया। ओ आवाज आ रही है मुझे। हाँ, पास ये वाले रहा। घर में बंदा है। पास वाले घर ओके में उड़ा दिया, उड़ा दिया। ये आखिरी था। उड़ा दिया। ओके। अरे कार 98 है यहाँ पे। अरे किसी की तो आवाज आई थी। यहाँ पे कोई था कि नहीं था पता नहीं। ओ है। आवाज तो इस तरफ से आई थी। ये आवाज ये घर के आसपास से आई थी। ये लो 30 बुलेट्स। हाँ ठीक बुलेट्स ले लो है। रोना। यहाँ पे आ जाओ। अरे अरे गलती से फायर हो गया। ओह नाइस, थैंक यू। कोई नहीं, वेलकम। ड्रॉप किस तरफ हुआ वो नहीं पता चला। अरे यहाँ पे लूट की हुई है, देखो यहाँ पे बंदे हो सकते हो। ओ बंदा। रोहन भाई बंदे हैं यहाँ, बंदे हैं। एक को नॉक किया मैंने। वो एक सामने। अरे वो लूट कर रहा था वहाँ पे घर में राइट में, नंबर 3 राइट में घर में। ओके गए सब गए। सब गए? हाँ। ये चाहिए क्या आपको? क्या 5.56? कितनी है तुम्हारे पास? बंदे की आवाज, एक और बंदे की। ठीक है। मेरे पास 102 है। ओके उड़ा दिया। तुम्हारे पास कितनी बुलेट्स है? अरे नंबर 4 आ जाओ जल्दी। हाँ एक सेकंड। क्या कर रहे थे वहां पे कोने में? चलो हाँ? अरे मैं देख रहा था सप्लाई ड्रॉप किधर हुआ। सुसु कर रहे थे यहाँ पे कोने में अकेले खुलेआम बदमाशी। वे पुलिस आके डंडे मारेगी, छोड़ेगी नहीं तुम्हें। अरे रेड जोन में जाना है, नहीं जाएंगे। सप्लाई ड्रॉप बहुत दूर है वैसे तो। हाँ रोहन भाई। हाँ सुसु अकेले ही करते हैं। सुसु अकेले नहीं, पर खुलेआम नहीं करते। मयूर भाई खुलेआम सुसु नहीं करते। मयूर भाई बोल रहे हैं कि सुसु अकेले ही करते। यहाँ पे रोक दो। इधर ही रोक दो। स्नाइप करते। स्नाइप करे, बाजू में बंदा है, बाजू में। कहाँ पे? संभल के, इसके टीममेट ना हो आसपास। जल्दी जाओ, जाने दो, रुको मत यार। अरे जल्दी, अरे रोको मत। बड़ी देर को। अरे चलो हो गया। नेड कर सकता है कोई ऊपर? घर में इसी घर में। हाँ संभल के। हाँ मैं करता हूँ। ऊपर ओ संभल के, ऊपर से कैसे पड़ी? 2 को नॉक किया मैंने यहाँ पे। स्नाइपर टावर से पड़ रही गाइस। ओ अरे नेड किसने किया? अरे गेम चिपक गया, क्या हुआ? अरे मेरा गेम चिपक गया। अरे क्या हुआ? अरे नहीं, अरे मेरा गेम चिपक गया। नो अरे मैं भी मर गया। अरे यार, अरे गेम चिपक गया। मैं रिस्टार्ट करके आता हूँ। एंटर मैच अगेन। यस जल्दी प्लीज मरना मत। किला बचाऊंगा, फिर भी उड़ा दूंगा सबको अगर बचा तो। लोग तो आके मार भी दिया होगा लेकिन। ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ प्लीज। यस मैं जिंदा हूँ। Enemies ahead. ओए मैं जिंदा हूँ, क्या बात है? सबको उड़ा दिया क्या उन लोगों को तुमने? वहां पे एनिमी आ रहा है एक, भागते हुए, ढूंढ करते हुए। अरे यार मैं ठीक से मार नहीं पा रहा। वो नॉक, एक नॉक हो गया। ब्लॉक मत करो मुझे।
अरे ब्लॉक मत करो, हील कर लो, हील कर दो जल्दी, रिवाइव करो। अरे जल्दी रिवाइव करो, छोड़ना मत, रिवाइव छोड़ना मत, छोड़ना मत। हाँ अभी छिप जाओ, छिप जाओ, छिप जाओ, यहाँ पे नहीं, दूसरे कोने में जाओ, सामने वाले। चलो अटैक। ओके दोनों मर गए, पर ऊपर और एक टीम है। Turn on voice chat. अरे टो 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 अरे मुझे फंसा दिया नंबर 3। ओए नंबर 3। Turn on voice chat. ओए वॉइस चैट अभी बाढ़ में जाए, अभी चालू है मेरा, यहाँ पे फाइट चल रही है, उसको वॉइस चैट होना चाहिए। 7 लोग बच्चे आखिरी। नंबर 3 तुम पीछे की तरफ ध्यान रखना, पीछे से कोई ना मारे हमें। मैं आगे घर में देखता हूँ। बॉय बहुत डेंजरस फाइट हो रही है यहाँ पे। कहाँ से स्नाइप कर रहे, किसको कर रहे, दिखाई नहीं दे रहा है कोई। वो दिखा, अरे ऊपर जा रहा है। चलो हम घर में रश करते। और शिट, मैं ऊपर इसीलिए नहीं जा रहा क्योंकि नेड हो रहे वहां पे। ये हुई ना बात, मजा आ गया, बहुत ही मजेदार गेम था ये। क्या बात है। तो 25 किल्स किए इस गेम में हमने, और चिकन डिनर टोटल हुए 28 किल्स। बहुत ही बढ़िया गेम था, मजेदार गाइस, बहुत ही मजेदार गेम।